अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बनाएंगे मीट बॉल नूडल्स। इसके लिए चाहिए होगा आधा किलो ख़ीमा, हल्दी, नमक और काली मिर्च लिया है हमने। और लिया है प्याज को कद्दूकस करके इसका पानी अच्छी तरह से निकाल लिया है। 1 कप कुकिंग ऑयल और हरी मिर्ची का सॉस, 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, कुटा भुना ज़ीरा, 1 अंडा, आधा नींबू, ऑरिगेनो, और हमने लिया है चिल्ली सॉस, और हमने लिया है होममेड शेज़वान सॉस, शिमला मिर्च, और नूडल्स को बॉईल कर लिया है। हमने ख़ीमे में हल्दी, नमक और काली मिर्च डाल लिया है, और इसके साथ हम डाल देंगे प्याज। हमने प्याज को कद्दूकस करके अच्छी तरह से इसका पानी निकाल लिया है। अब हमने ये हरा पेस्ट इसमें डालेंगे। इसमें हरी मिर्च, नमक और ढेर सारा हरा धनिया डालकर इसको ग्राइंड कर लिया है, क्योंकि इसके ख़ीमे के बॉल्स में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसमें हम डालेंगे 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसमें जाएगा भुना कुटा ज़ीरे का पाउडर, इसका फ्लेवर भी बहुत मज़ेदार रहेगा। और 1 अंडा डालेंगे। अंडा डालने से हमारे मीट बॉल बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। इन सब को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अगर आपका ख़ीमा सॉफ्ट ना हो तो इन सब सारे मसालों को मिक्स करके एक बार मिक्सर में ग्राइंड करें। अगर आपका ख़ीमा सॉफ्ट और मशीन से गुजार कर लिया है तो आप इसको ग्राइंडर में, मिक्सी जार में पीसने की कोई बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इन सब को अच्छी तरह से मिक्स करके मैं एक बार मिक्सर में इसको ग्राइंड करूँगी ताकि एकदम सॉफ्ट बने। ये बच्चों को बहुत पसंद आएंगे। ये रेस्टोरेंट स्टाइल में बना हुआ है मीट बॉल्स नूडल्स। ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। मैं एक बार इसको ग्राइंड करूँगी जार में डालकर, मिक्सर जार में। मैंने इसको मिक्सी से एक बार ग्राइंड कर लिया है। आप देखते हो कितना अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है ख़ीमा। मैंने इसमें बिल्कुल तेल ऐड नहीं किया है, क्योंकि ख़ीमा हमारा पहले से ही चिकना है। बस हाथ को थोड़ा तेल लगाऊंगी और उसके छोटे छोटे मीट्स बॉल बनाऊंगी। ट्रे में इसमें हमने बटर पेपर लगा लिया है, और बटर पेपर पर एक एक करके मैं सारे मीट्स बॉल बनाकर रखूँगी। हमने सारे मीट बॉल बना लिए हैं और उसको बेक करेंगे 180 डिग्री पर 30 मिनट्स के लिए। अब हम नूडल्स की तैयारी करेंगे। हमने एक पतीला ले लिया है, इसमें 1 कप कुकिंग ऑयल डालेंगे। अब इसमें डालेंगे हम लहसुन बारीक कटा हुआ। तेल गर्म होने के बाद गैस को बिल्कुल कम कर दें। अब इसमें डाल देंगे शेज़वान सॉस। ये रेडी है। और मैं दूसरा डालूँगी, ये होममेड है। शेज़वान चिल्ली सॉस, ये होममेड है, क्योंकि दोनों का कलर मिक्स करें। घर का कलर थोड़ा डार्क है, बाहर का कलर जो रेडी हमने चिल्ली शेज़वान सॉस लिया है वो थोड़ा कलर हल्का है, इसलिए मैं 2 मिक्स करके डाल रही हूँ। अगर आपको तेज़ लगे तो इस वक्त आप 2 से 3 टमाटो प्यूरी डाल सकते हो। अगर टमाटो का कैन है तो आधा डाल सकते हो। हम इसको मीडियम गैस पर पकाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे नमक, ऑरिगेनो, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा नूडल्स में। आधा नींबू, इसको अच्छी तरह से निचोड़ेंगे। एक बार फिर इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसमें मैं डालूँगी शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को गलाना नहीं, बस क्रंची क्रंची रखना है। 1-2 बार इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और नूडल्स डाल देंगे। नूडल्स को मैंने एक बॉयल में 1 टेबलस्पून नमक, 1 टेबलस्पून ऑयल डालकर उसको बॉयल किया हुआ है। और बॉयल होने के बाद मैंने इसको छानकर और ठंडे पानी में रख दिया है, ताकि हमारे नूडल्स अच्छी तरह से अलग अलग हो जाए। आप देख सकते हो हमारे नूडल्स कितने अच्छी तरह से एक दूसरे से अलग अलग हैं। मीट बॉल हमारे इधर बेक हो चुके हैं, कितनी अच्छी तरह से तैयार हो चुके हैं। मैं एक एक करके इसको एक प्लेट में निकालूंगी। मीट बॉल को हमने एक प्लेट में निकाल लिया है। नूडल्स और सॉस अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। अब इस पर हम डालेंगे मीट बॉल। मीट बॉल डालकर भी इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
हमने गैस मीडियम पे रखा है। बस 1 मिनट इसको मिक्स करेंगे और डिश आउट करेंगे। रेस्टोरेंट स्टाइल में मीट बॉल नूडल्स की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं। हमारे वीडियो को शेयर करना ना भूलें और प्यारे प्यारे कमेंट्स करते रहें। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए। नए वीडियो के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हो। अल्लाह हाफिज़।